आज हम बना रहे हैं क्रिस्पी ट्रेड चिकन, जिसमें मैं सबसे पहले एक अंडा इसमें डाल देंगे। देख सकते हैं एक अंडा मैंने इसमें ऐड कर दिया है। और अब हम इसमें ऐड करेंगे हाफ टेबल स्पून काली मिर्च पाउडर। ये हम चिकन की मैरिनेशन रेडी कर रहे हैं। हाफ टेबल स्पून कुटी हुई लाल मिर्च और हाफ टेबल स्पून पिसी हुई लाल मिर्च पाउडर। और इसमें हम हस्बे जायका आप इसमें नमक ऐड करिएगा। और इसमें हम 1 टेबल स्पून लहसुन अदरक हरी मिर्च का पेस्ट ऐड करेंगे। और अब हम इसमें ऐड करेंगे 1 टेबल स्पून चिल्ली सॉस के और 1 टेबल स्पून ही हम इसमें ऐड करेंगे सोया सॉस। और अब हम इन सबको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। स्पाइसेस की हमने क्वांटिटी ज़्यादा रखी है क्योंकि हमारी चिकन फ्राई होगी, तो इस वजह से हमको स्पाइसेस थोड़े से तेज़ रखने हैं। अब इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। ये देख सकते हैं अच्छी तरीके से इसको मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे, ये देखिए मैंने बोनलेस चिकन ले ली थी, इसको इस तरीके से लंबाई में काट लिया था। ये देख सकते हैं इसको इस तरीके से काट लिया था। अब इन सबको अच्छी तरीके से मैरिनेट कर लेंगे। ये आप देख सकते हैं मैंने इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है। तो अब मैं इसमें 1 टेबल स्पून भर कर ये मैंने मैदा ऐड किया है, बस 1 टेबल स्पून। अब इसको और अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। ये थोड़ा सा क्रिस्पी हो जाएंगे। अब इसको सही तरीके से मिक्स कर लेंगे। ये देख सकते हैं अच्छी तरीके से इसको मिक्स कर दिया है। अब इसको हम हाफ आवर के लिए रेस्ट दे देंगे। उसके बाद हम इसके आगे का प्रोसेस करते हैं। ये आप देख सकते हैं आधा घंटा हो गया है। अब मैंने इसको निकाल लिया है। ये अच्छी तरीके से मसाला इसमें जब्स हो चुका है। अब हम इसकी कोटिंग कर लेंगे। ये आप देख सकते हैं मैंने समोसे की पट्टियाँ लिए हैं। ये जितनी बारीक कट सके इसको उतनी बारीक काटेंगे हम। देख सकते हैं इस तरीके से हम बारीक बारीक काट लेंगे। ये आप देख सकते हैं मैंने इसको जितना बारीक हो सकता था मैंने बारीक बारीक काट लिया है। अब मैं इसमें 1 टेबल स्पून भर कर मैदा ऐड करेंगे और इन सबको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। ये देख सकते हैं हमने मिक्स कर लिया है। अब हम ये चिकन को एक एक करके उठा के ये देख सकते हैं। अब इसको हाथ की मदद से उठाएंगे और इसमें ऐड करेंगे। इसको इस तरीके से देख सकते हैं। ये देख सकते हैं ये हमारी रेडी हो गई है। इसी तरीके से अब हम ये सारी रेडी कर लेंगे। ये देख सकते हैं सारे रेडी कर लिए हैं। तो कितने अच्छे से ये देख सकते हैं। अब हम इसको फ्राई कर लेंगे। और जो इसका मेरे पास 1 चम्मच के करीब मसाला बचा है ना, ये मैं इसके ऊपर ही डाल दूँगा ताकि हमारा मसाला भी ज़ाया ना हो। देखिए अब हम इसको फ्राई कर लेंगे। ये देख सकते हैं ऑयल मैंने गर्म होने के लिए रख दिया है। ऑयल को गर्म कर लेंगे। ये आप देख सकते हैं हमारा ऑयल गर्म हो गया है। तो अब मैं इसमें एक एक करके ये ऐड करूँगा। ये देख सकते हैं मैंने इसको इसमें ऐड कर दिया है। अब इसको हम अच्छी तरीके से फ्राई करके आपको दिखाते हैं। ये देख सकते हैं एक तरफ से हमारे क्रिस्पी हो गए हैं। अब मैं इसको फुल फ्राई करके आपको दिखाता हूँ। ये देख सकते हैं हमारे ये सारे रेडी हो गए हैं। ये देख सकते हैं कितने क्रिस्पी हो रहे हैं। ये देखें हमारी चिकन अंदर से कैसी टेंडर हो रही है। आप इसको चाहें तो आप फ्रिज करके अफ्तार में भी
एंजॉय कर सकते हैं। आप इसको एक दफ़ा ज़रूर ट्राई करिएगा और कमेंट में बताइएगा आपको कैसी लगी।